بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا. درود و سلام اس ذات مبارکہ مقدسہ پر جو ساری کائنات کے لیے رشد و ہدایت بن کر کے تشریف لائے. معزز حاضرین کرام, نوجوان دوستو, بزرگوں اور بھائیوں, وقت کی اہمیت کے پیش نظر میں بلا کسی تمہید کے اپنی بات کا آغاز اسی موضوع سے کرنا چاہتا ہوں جو موضوع میرا چل رہا تھا, یعنی صوفیہ جنہیں مخصوص طبقے اور مخصوص گروہ کے لوگ اولیاء کے نام سے جانتے ہیں. میں مناسب سمجھتا ہوں کہ اسی موضوع کے اوپر آج بھی کچھ دلائل اور کچھ براہین کے کچھ دلائل اور براہین کی روشنی میں چند باتیں آپ کے سامنے عرض کروں. حضرات گرامی قدر, آپ حضرات کو جان کر یہ حیرت ہوگی اور پچھلی گفتگو سے جیسا کہ میں نے آپ حضرات کے سامنے بیان کیا تھا کہ صوفیوں کے ہاں ولایت کے جو چند درجات ہیں اور ولایت کے جو چند سلسلے انہوں نے اپنے تئیں بنائے ہوئے ہیں, اور اس تعلق سے میں نے کچھ باتیں آپ سے کی تھیں کہ کوئی غوث ہوتا ہے, کوئی قطب ہوتا ہے, کوئی ابدال ہوتا ہے, کوئی نجیب ہوتا ہے, کوئی اوتاد ہوتا ہے, غرض کی یہ مختلف درجات انہوں نے اپنے تئیں بنائے ہوئے ہیں. صوفیوں کے تعلق سے ان کے کیا ایمان اور عقیدے ہیں وہ میں نے آپ حضرات کے سامنے بیان کیے تھے. اللہ کے تعلق سے ان کے کیا ایمان اور عقیدے ہیں یہ میں انشاءاللہ تعالی اگلی مجلس میں بیان کروں گا. آج میں کچھ متفرق ایمان اور عقیدے ان کی کتابوں سے آپ حضرات کے سامنے لایا ہوں, کیونکہ چند صوفیوں کی کتابیں میرے پاس موجود ہیں. میں انشاءاللہ تبارک و تعالی ان کتابوں کی روشنی میں آپ حضرات کے سامنے انصاف کے لیے میں ان باتوں کو آپ حضرات کے سامنے رکھوں گا کہ آپ انصاف کریں, قرآن و سنت کی کسوٹی کے اوپر ان باتوں کو تولیں اور اپنے ایمان سے یہ پوچھیں, اپنے دل سے یہ پوچھیں کہ یہ لوگ جنہیں دنیا ولایت کے آسمان کے اوپر فائش سمجھتی ہے, یہ لوگ جنہیں دنیا مشکل کشا اور حاجت روا اور پوری دنیا کے اندر تصرف اور
अर्श कुर्सी इनकी नजरों के सामने समझती है। इन लोगों के ईमान और अकीदे कितने घटिया और कितने जलील और किस कदर गुस्ताखाना अंदाज में और कितने गुस्ताख और कितने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा और शरीयत इस्लामिया के ये दरीदा दहन और गुस्ताख लोग थे। चंद नमूने मैं आपके सामने रखूंगा, उन चंद नमूनों से आप अंदाजा लगा लें कि इस तरह के कितने चावल हैं जो इस डेग के अंदर पक रहे हैं, कितने लोग हैं जो इस मूजी बीमारी और मर्ज के अंदर मुब्तला हैं। मैं इंशाअल्लाह ताला वो आपके सामने रखना चाहता हूं। मैंने आप हजरात से एक वादा शायद किया था, मुझे याद आ रहा है कि मैं आइंदा प्रोग्राम में इस दौर के एक बहुत बड़ी जमात और एक बहुत बड़ी बड़े गिरोह के लीडर और बहुत बड़े गिरोह के इमाम, जो हजरत ही नहीं बल्कि आला हजरत के नाम से याद किए जाते हैं और जिन्हें दुनिया दुनिया नहीं बल्कि एक मखसूस तबके के लोग मुजद्दिदे मेहते हाजरा, मुजद्दिदे दीन मिल्लत, फाजिले बरेलवी, इमाम अहले सुन्नत आला हजरत के नाम से याद करती है, जो बरेली शहर यूपी के अंदर महल्ला सौदागरान के अंदर पैदा हुए और वहीं पर उनका उनकी कब्र बनी हुई है, उनका मजार बना हुआ है, जो बड़े बड़े मुहद्दिसी, बड़े बड़े इनके अंदर जो बड़े बड़े सड़क छाप मुफ्ती और मुहद्दिसीन हैं, उनके पेशवा और उनके बहुत बड़े रहबर और रहनुमा और जो लोग जाके अपने सर वहां टेकते हैं, उनका मजार वहां बना हुआ है। उनकी किताब के हवाले से मैं गौस और कुतुब वगैरह के उनका अकीदा गौस वगैरह के ताल्लुक से, सूफिया के ताल्लुक से क्या था वो मैं आप हजरात के सामने रखना चाहता हूं। चुनांचे यूं तो बहुत सारी बातें हैं और उनकी किताब ये अल मलफूज मुकम्मल हिस्सा अव्वल दोम सोम चहारुम जो मेरे पास है, इसके अंदर उन्होंने मुख्तलिफ यानी अव्वल के अंदर कुछ बातें बयान की हैं, स्वयं के दोयम के अंदर कुछ बातें बयान की हैं, तीसरी जिल्द में कुछ बातें बयान की हैं, चौथी जिल्द में कुछ बातें बयान की हैं। मैं उनको छांट छांट के आप हजरात के सामने नहीं रख सकता, बल्कि कुछ बातें गौसो कुतुब के ताल्लुक से जो इनका मेन अकीदा है वो मैं आप हजरात के सामने रखना चाहता हूं। चुनांचे इनसे पूछा गया, इससे जिमनन एक बात, एक बदअकीदगी का एक नमूना मैं इमाम अहमद रजा, जो तकरीबन जैसा कि इनका दावा है हमारे एक उस्ताद की किताब है, जो हजरत मौलाना बदरुद्दीन रजवी गोरखपुरी और मुस्तफी के नाम से हमारे उस्ताद थे, ये इन्होंने इमाम अहमद रजा की शान में एक किताब लिखी है, उनके ताल्लुक से मैं बताऊंगा कितना बड़ा मकाम उनका था। बहरहाल उसको छोड़ें, यानी इनसे सवाल किया गया अहमद रजा खान साहब से, इनसे पूछा गया कि हजरत इस शेर का क्या मतलब है, इस शेर का क्या मतलब। इससे पहले इनसे एक सवाल हुआ, चलें मलफूजात हिस्सा अव्वल के सफा 119 के अंदर यह बात नकल करते हैं और यह कादरी मिशन निज्द नौ महल्ला मस्जिद बरेली यूपी की तबात है। ये कहते हैं कि इनसे सवाल हुआ कि हुजूर ये जो सूफिया और औलिया होते हैं एक वक्त में चंद जगह हाजिर होने की कुव्वत रखते हैं, समझ आ रहा है सवाल। इनसे पूछा गया कि हुजूर ये जो औलिया होते हैं क्या एक वक्त में बैक वक्त हर जगह चंद जगह हाजिर होने की कुव्वत रखते हैं, मुजद्दिदे दीन मिल्लत बिदात फाजिले बरेलवी फरमाते हैं कि अगर वो चाहें तो एक वक्त में 10,000 शहरों में 10,000 जगह की दावत कबूल कर सकते हैं। ये इनकी ताकत प्रवाज और उनकी कुव्वत प्रवाज होती है। चुनांचे इसी में इसी सफे के अंदर कहते हैं सबे सनाबिल शरीफ में हजरत सैयदी फतेह मोहम्मद का वक्त वाहिद में 10 मजलिसों में तशरीफ ले जाना तहरीर फरमाया गया है कि हजरत सैयदी फतेह मोहम्मद जो थे वो बैक वक्त, यानी अगर किसी ने एक बजे की दावत ली उनकी तो एक ही बजे आपके घर भी आपके बैक वक्त 10 जगह वो हाजिर होते थे।
किसी ने कि हजरत ने एक ही वक्त में 10 जगह तशरीफ ले जाने का वादा फरमाया है। दावत देने वाले आए और उन्होंने कहा हजरत हमारे यहां दावत है, उन्होंने कहा हमारे यहां दावत, उन्होंने कहा हमारे यहां। तो किसी ने पूछा हजरत आपने हर जगह कहा ठीक है ठीक है ठीक है, हर जगह आप जोहर बात या किसी टाइम जो आपने टाइम दिया हुआ है एक ही बयक वक्त एक ही टाइम में हर जगह आपने दावत कबूल की है, तो क्या हर जगह आप पहुंचेंगे, यह कैसे हो सकेगा? तो शेख ने फरमाया कि कृष्ण कन्हैया काफिर था, दलील देखें, बयक वक्त हर जगह हाजिर होने की दलील, मुजद्दिद दीन मिल्लत फाजिल बरेलवी इमाम अहमद रजा आला हजरत फरमाते हैं, और मैं अपने उन सुन्नी भाई जो अपने आप को सुन्नी कहते हैं, जो अपने आप को अहले सुन्नत वल जमात और या गौस अल मदद गौस का दामन रखते हैं, और जो मुल्लाने इन्हें गुमराह करते हैं, जो मुल्लाने गौस व ख्वाजा और फलाने फलाने का नाम ले लेकर के इनकी जेबों के ऊपर डांके डालते हैं, इनके घरों की बिरयानियां तोड़ते हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि मेरे भाइयों तुम मुसलमान हो या इनके पीछे पीछे चल करके तुम जा रहे, इनको तो पता ही नहीं कि ये जहन्नम में जाएंगे कि जन्नत में जाएंगे, तुम इनके पीछे अपने ईमान और अमल को क्यों बर्बाद करते हो? ये लोग इस दौर के इस उम्मत के दज्जाल लोग हैं, ये इस उम्मत के ये लोग सबसे बदतरीन लोग हैं, सबसे बदतरीन लोग हैं जिनके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि सबसे बदतरीन लोग मेरी उम्मत के वो लोग होंगे जो कब्रों की इबादतें और कब्रों की पूजा और कब्रों की परस्तिश करेंगे, मेरी उम्मत के सबसे बदतरीन लोग होंगे जिनके ऊपर कयामत आएगी, और मैं इंशाल्लाह अगले मजलिसों में वो सब बताऊंगा। चुनांचे मैं ये जो अपने आप को बेचारे गरीब मिस्कीन गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे गौस का दामन नहीं छोड़े देंगे जो चिल्लाते हैं, मैं इनसे पूछना चाहता हूं, मेरे भाइयों जरा अपने इमाम अहमद रजा की दलील ये किताब है, ये किताब पढ़ के जरा इन मौलवियों को बताओ कि ये इन्होंने क्या लिखा हुआ। लिखते हैं कि कृष्ण कन्हैया काफिर था और एक वक्त में कई सौ जगह वो मौजूद हो गया, तो फतेह मोहम्मद अगर चंद जगह एक वक्त में हो तो क्या ताज्जुब की बात है? सुने आप, ये दलील है, ये क्या है, ये दलील है। अच्छा जनाब, यही इसी सफे में 119 सफे में किसी ने पूछा कि हुजूर हिंदुस्तान में इस्लाम हजरत ख्वाजा गरीब नवाज के वक्त से फैला है, बड़ी पॉइंट का सवाल है, और हमारे यहां जो लोग बड़ा ही फख्र करते हैं सुल्तान और हिंद, जिन्होंने एक साहब बता रहे थे कि हजरत ख्वाजा गरीब नवाज जो है 90,000 एक ही टाइम में मुसलमान बनाते थे सबको नौज बिल्ला, और पूरा समझो इस्लाम इन्हीं सूफियों के जरिए फैला है और इन सूफियों ने जो है हिंदुस्तान के अंदर जो इस्लाम फैलाया है। आला हजरत से किसी ने पूछा कि हजरत क्या ख्वाजा गरीब नवाज के वक्त से फैला है, तो इरशाद फरमाया है कि हजरत से कई सौ बरस पहले इस्लाम आ गया था, गोया अहमद रजा खान भी इस बात के मोतकिद नहीं है कि इस्लाम ख्वाजा गरीब नवाज ने फैलाया, जब ये कह रहे हैं कि उनसे पहले ही इस्लाम आ गया था। इन जरा मौलवियों को कोई लगाम फैलाए कि एक तरफ तो अहमद रजा रखते हो और दूसरे अपने इमाम की बात को तुम लोग इस तरह ठुकराते हो, हजरत कह रहे हैं कि उनसे पहले ही इस्लाम पहुंचा हुआ था हिंदुस्तान के अंदर। किसी ने पूछा सवाल किया कि हजरत इस शेर का क्या मतलब है, इस शेर का क्या मतलब है, शेर सुने शेर क्या है, शेर है कि शबे अहले नजर से अहले नजर ने गौर से देखा तो ये खुला, अहले नजर ने गौर से देखा तो ये खुला, काबा झुका हुआ था मदीने के सामने, अहले नजर ने गौर से देखा तो ये खुला, काबा झुका हुआ था मदीने के सामने। हजरत इस शेर का क्या मतलब है? तो इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिदे दीन बिदत फाजिले बरेलवी अहमद रजा खान साहब फरमाते हैं कि शबे मीलाद काबा ने सजदा किया था, नौज बिल्ला, किसका सजदा किया था, काबा ने सजदा किया और झुका मकामे इब्राहिम की तरफ, मकामे इब्राहिम की तरफ काबा झुका और कहा हमद है उसके वजह करीम को जिसने मुझे बुतों से पाक किया। अहमद रजा साहब से कोई पूछे कि तेरे बाप दादे ने देखा था ये सब, ये तू कहां से ये वाक्य बयान कर रहा है, काबा झुका हुआ था मदीने मदीने के से, कहां से ये तू बयान कर रहा है, ये
कौन सी हदीस है, कौन सी कुरान की आयत है। और ये तो जलते हैं बेचारे, चुनांचे बतौरे ताना अपनी तकरीरों में बयान करते हैं क्या कि तुम बहुत सारे वहाबियों को देखोगे कोई भी बात हो